नमस्कार दोस्तों, दीप संधू ब्लॉग में आपका स्वागत है। आज मैंने अमेज़न से अपनी गाड़ी के लिए हॉर्न बुलाए हुए थे जो क्रेटा के हैं। तो देखिएगा, मैं आपको ये आ चुके हैं हमारे पास में। इसकी आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाता हूँ किस टाइप के हॉर्न आए हुए हैं, क्या बिल्ड क्वालिटी है उसकी। तो आइए अनबॉक्सिंग करते हैं। चलिए, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिएगा फ्रेंड्स, कुछ इस तरह के हैं और इसके साथ में क्या क्या चीज़ें आती हैं आपको बताते हैं। तो इसके साथ में देखते हैं क्या क्या चीज़ें आती हैं साथ में। आइए, ये दोनों सेट आए हुए हैं। एक इसके साथ में रिले भी आई हुई है जो शायद हॉर्न सेट करने के काम आती है, आवाज़ को मोटी पतली जिस टाइप की आप करना चाहते हो। तो ये इनके साथ में पत्ती दी हुई है कसने के लिए यहाँ पर। तो फ्रेंड्स, आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आई। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे कमेंट बॉक्स में मैसेज करता हूँ ये वाला प्रोडक्ट आपको कैसा लगा। बाय बाय।